प्रभु सुदशरथ अजीर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। हरि अनंत हरि कथानंत, कहहि सुनहि बहुविधि सब संत। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। राजकुंवर तहि अवसर आए, मनहु मनोहरता तन छाए। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। जिनके रही भावना जैसी, प्रभु मूरत तिन्ह देखी तैसी। राम सिया राम जय जय राम। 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 सब मंचनते मंच एक सुंदर विशद विशाल, मुनि समेत दो बंधु तह बैठारे महिपाल। प्रभु ही देख सब नृप ही हारे, जनु राकेश उदय भय तारे। बिन भजेऊ भव धनुष विशाला, मेलई सिय राम उर्माला। अस विचारे गवनहु घर भाई, जसु प्रताप बल तेजु गवाई। हे भाइयों, बिना धनुष तोड़े भी सीता जी श्री रामचंद्र जी के गले में ही जयमाला डालेंगी। ऐसा विचार कर आप सभी लोग अपना अपना यश, प्रताप, बल और तेज गवाकर अपने अपने घर चले जाओ। बीह से अपर भूप सुनि बानी, जे अविवेक अंध अभिमानी। अरे मूर्ख राजाओं, हम इतनी आसानी से जानकी को हाथ से नहीं जाने देंगे। अरे धनुष तोड़ने पर तो सीता का विवाह मेरे वाला किसी और से होना असंभव है। फिर बिना धनुष तोड़े तो राजकुमारी को ब्याह ही कौन सकता है। सीता के लिए तो हम काल से भी युद्ध कर लेंगे। सियहि बियाह विराम, गर्भ दूर कर निरपन के। जीत कुशक संग्राम, दशरथ के रण बांकुरे। राजाओं के गर्व को दूर करके श्री रामचंद्र जी ही सीता को ब्याहेंगे। रही युद्ध की बात, तो महाराज दशरथ के रणबाग के पुत्रों को युद्ध में जीत ही कौन सकता है। अरे गाल बजाकर व्यर्थी मत मरो, मन के लड्डुओं से भी भूख मिटती है। ओ मतिबंद राजा, हमारे होते हुए सीता से भला कौन विवाह कर सकता है। मैं सारे राजाओं और इन दोनों लड़कों को हराकर सीता को अपने साथ लेकर जाऊंगा। अरे भाइयों, तुम लोग अपने मन में सीता जी को साक्षात जगत जननी समझो और उन्हें अपने पत्नी के रूप में पाने की आशा एवं लालसा छोड़ दो। साथ ही श्री रघुनाथ जी को जगत पिता परमेश्वर समझकर नेत्र भर कर देख लो, क्योंकि ऐसा अवसर बार बार नहीं मिलेगा। रावण बाणासुर तब आए, देखी लोग अतिशय भय पाए। हे जनक, जल्दी बताओ सीता कहाँ है। मैं अभी धनुष तोड़ उसे लंका ले जाऊंगा। अरे रावण, यह हमारे गुरु का धनुष रखा हुआ है। तुम बहुत अहंकारी हो, इसलिए बिना सोचे विचारे व्यर्थ बकवास कर रहे हो। मेरे भुज दंडन ते देखी खंड खंड दंड, भाजी के ब्रह्मांड हुनते काल किन्हु गौन है। परम प्रचंड नौखंड में अखंड फैलो, देखी के प्रताप मारतंड ढोले मौन है। देत देत दंड धन्नाथ भय द्रव्यहीन, सुनत को दंड चंद इंद्र मनोजौन है। बहुदंड चत्रदंड सौ सुमेरु तोलू जाए, किन्हो मुंड मालिको को दंड गरु कौन है। बानासुर, तुम मेरे प्रताप को नहीं जानते। मेरे धनुष की आवाज से इंद्र भी कांपता है।
मेरे प्रताप से सूर्य भी मौन होकर चलता है। मैंने अपनी इन्हीं भुजाओं से मेरु पर्वत को उठा लिया, फिर शिव जी का ये पुराना धनुष उठाने में भला मेरा क्या अहंकार। जोई भगवान वरदान दाता तीनों लोग, तीन पाए पृथ्वी हेतु वेश बड़ लीनो है। आए तात पास चीनो तापैना निराश कीनो, दीनो दान लीनो उनो मानी रोष भीनो है। भाष्यो पितु लीजे मोहि दानी दान द्रव्य तुल्य, हो ही पानी दोई पाल रे कै तोली दीनो है। पर्व सर्व रीश जाते सर्व यश सर्व भाषे, रे तेरे जैसे गर्व हाँ हूँ नहीं किनो है। अरे रावण, मेरे पिता दानवीर बलि ने बावन भगवान को अपना पूरा राज्य निसंकोच दान दे दिया, जिसकी महिमा सूर्य चंद्र एवं त्रिलोक निरंतर गाते रहते हैं। पर तेरे जैसा घमंड तो मैंने भी नहीं किया। तुम्हारे गुरु शिव जिस पर्वत पर रहते हैं उसे मैंने एक ही हाथ से उठा लिया। मेरे भुजबल की प्रशंसा तो खुद शिव भगवान करते हैं, तो मैं भला क्यों ना करूं। अरे रावण, यह शिव का धनुष बहुत ही मजबूत है, क्योंकि ब्रह्मा जी ने वज्र के सार से इसे बनाया है। तू मूर्ख है जो इसकी गरवाई को समझे बिना इसे तोड़ने के खोखले दावे कर रहा है। बानासुर, मैं अभी धनुष तोड़ तेरा कमंड भी तोड़ दूंगा और तेरे पूरे नगर को उठाकर समुद्र में डुबा दूंगा। अस कहीं धनुष उठावन लागा, उठियो ना तब कह बाढ़ अभागा। कर जो कर में कैलाश लिए, अब कैसे वो नाक सिकोरत है। दैताल न बीस भुजा जहराए, झके धनु को झकझोरत है। तिल एक हलय न हलय वसुधार से पिसके दांत न तोरत है। मन में यह ठीक भयो, हमरे मदका को महेश न मोरत है। देखो देखो सभा के लोगों, जिसने कैलाश पर्वत उठा लिया, जिसकी 20 भुजाएं पूरा जोर लगा रही हैं, फिर भी धनुष तिल बराबर नहीं हिलता। अरे अभागा रावण, क्रोध में दांत पीसने से कुछ नहीं होगा। शिव जी सबका घमंड तोड़ देते हैं। अतः मैंने तो यह निश्चय किया है कि मैं अपने गुरु शंकर भगवान के धनुष को तोड़ने का प्रयास किए बगैर उसे प्रणाम करके यहाँ से जा रहा हूँ। अरे मुझे तो इस धनुष में कोई जादू सा दिखता है। मैं तो अब बिना धनुष तोड़े ही सीता को उठा कर ले जाऊंगा। कहाँ है सीता? अरे रावण, तेरी कन्या कुंभिनसी को मधु दैत्य अपहरण करके ले जा रहा है। मेघनाथ यज्ञ में है, विभीषण जप करने गया है और कुंभकर्ण सो रहा है। ये कैसे हो सकता है? मधु दैत्य की इतनी मजाल! मैं अभी उसे मजा चखा के आता हूँ। जनक, अभी तो मैं अपनी बेटी को छुड़ाने के लिए जा रहा हूँ, लेकिन सीता से कह देना कि मैं उसे कम से कम एक बार लंका अवश्य ले जाऊंगा। अस कही तुरत गयो असुरारी, भय सभा के नृपति सुखारी। जानी सुअवसर सिय तब, पठई जनक बोलाई। चतुर सखी सुंदर सकल, सादर चली लवाई। सिय शोभा नहीं जाई बखानी, जगदम्बिका रूप गुण खानी। चली संग ले सखी सयानी, गावत गीत मनोहर बानी। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। धीरे चलो सुकुमारी, सुकुमारी सिया प्यारी। धीरे चलो सुकुमारी, सुकुमारी सिया प्यारी। धीरे चलो सुकुमारी। 10 सखी आगे 10 सखी पीछे, 10 सखी आगे 10 सखी पीछे। बिचवा में जनक दुलारी, दुलारी सिया प्यारी। धीरे चलो सुकुमारी, सुकुमारी सिया प्यारी। धीरे चलो सुकुमारी।
नयन विच काजल, वेणी भाल नयन विच काजल, पायल की झनकार, झनकार सिया प्यारी, धीरे चलो सुकुमारी, सुकुमारी सिया प्यारी, धीरे चलो सुकुमारी। तब बंदी जन जनक बुलाए, बिरदावली कहत चली आए। हे बंदीजन, जाकर सभा में सभी उपस्थित प्रतिद्वंदी राजाओं को मेरा प्रण सुना दो। वीरजनों, योद्धागणों, सुनिए धरकर ध्यान, कहते हैं हम सभा में नृप का ध्येय महान। यह महामहोत्सव समारोह राजा के प्रण का परिचय है, अवसर है आर्य परीक्षा का, परिणाम जानकी परिणय है। जो धनुष दक्ष मख में शिव ने सुरगन के लिए उठाया था, नीमि नंदन देवराज जी ने जो धनुष धरोहर पाया था, 10 शीश सहस्त्र बाहु तक ने तिल भरना जिसे सरकाया है, सीता ने खेल खेल में ही जिसको एक दिवस उठाया है। उस पर ही शर्त लगा नृपवर, बैठे हैं आर्य परीक्षा में, पृथ्वी वीरों से शून्य नहीं, प्रण ठाना इसी प्रतीक्षा में। राजा की सब सौगंध शपथ धनवा द्वारा पूर्ण होगी, जो वीर धनुष यह तोड़ेगा, सीता उसको अर्पण होगी। इधर देखिए मध्य में शिव का धनुष विशाल, उधर देख लो जानकी खड़ी लिए जयमाल। बंदी जन की जब सुनी यह घोषणा महान, धनुष उठाने को चले बड़े बड़े बलवान। इस पुराने और सड़े गले धनुष को तो मैं बाएं हाथ से ही तोड़ डालूंगा, अतः सबसे पहले तो मैं ही प्रयास करूंगा। तमक की धरई धनु मूड़ नृप, उठई न चलई लजाई, मनहु पाई भट बाहुबल, अधिकु अधिकु गरुआई। अरे पीछे हटो, मैंने तो कहा ही था तुमसे नहीं हो पाएगा। चलो अब मैं ही इसे तोड़कर एक बार में सारा झंझट खत्म कर देता हूँ। भूप सहस 10 एक ही 12, लगे उठावन टरही ना टारा, डगई न शंभु सरासनु कैसे, कामी बचन सती मन जैसे। अरे भाइयों, अब हम सब मिलकर एक साथ ये धनुष तोड़ने का प्रयास करते हैं। हाँ, चलो एक साथ मिलकर करते हैं। नृपन्न बिलो की जनक अकुलाने, बोले बचन रोष जनुसाने। कुंवरी मनोहर विजय बरी, कीरति अति कमनीय, पाव निहार बिरंची जनु, रचेउ न धनु दमनीय। हे द्वीप द्वीप के राजागण, हम किसे कहें बलशाली है, हमको तो यह विश्वास हुआ पृथ्वी वीरों से खाली है। पहले ख्याल होता ऐसा तो यह बेबसी नहीं होती, हम करते नहीं प्रतिज्ञा यह तो ऐसी हंसी नहीं होती। अब तोड़े अपने प्रण को हम तो धर्म हानि है, लज्जा है, पुत्री को क्वारी रहना है, क्या करे हमारा वश क्या है। आसरा छोड़ प्रस्थान करो, जा माता दिया ना दाता ने, सीता सुकुमारी का विवाह लिखा ही नहीं विधाता ने। जनक बचन सुनी सब नर नारी, देखी जान कही भय दुखारी। सच्चे योद्धा सच्चे क्षत्रिय अपमान नहीं सह सकते हैं, जिनको कटुवाणी सहन नहीं वह चुप कैसे रह सकते हैं। रघुवंशी वीरों के होते ऐसे भी कोई कहता है, मिथिला नरेश का यह भाषण बच्चे बच्चे को खलता है। रघुवीर राम जी के होते अनुचित वाणी कह डाली है, यह शब्द हृदय में चुभते हैं, पृथ्वी वीरों से खाली है।
अभिमान त्याग कर कहता हूँ, आदेश तुम्हारा पाऊं मैं, तो धनवा की क्या है विसात, सारा ब्रह्मांड उठाऊं मैं। तौरो छत्रक दंड जिमी तब प्रताप बलनाथ, जो न करूं प्रभु पद शपथ, कर न धरो धनुभात। विश्वामित्र समय शुभ जानी, हो रामा रामा बोले अति स्नेह मैं बानी, स्नेह मैं बानी हो रामा। उठाओ राम भंजेउ भव चापा, मिठौता जनक परितापा। हे रघुनंदन राम, अब आप चढ़ाओ चाप, मान बढ़ाओ वंश का, हरो जनक परिताप। इत उदय गिरि मंच पर, रघुबर बाल पतंग, बिकसे संत सरोज सब, हर से लोचन भृंग। राम ही प्रेम समेत लखी, सकिन समीप बुलाए, सीता मातु स्नेह बस, बचन कहे बिलखाए। हे सखी, इस समय राजा को कोई ना उचित समझाता है। यह बालक इस हठ योग्य कहाँ, जो धनुष उठाने जाता है। रावण बानासुर से योद्धा, जब हारे धनुष उठाने में, फिर नष्ट समय क्यों करते हैं बच्चों को खेल खिलाने में। अब तक बदनामी बहुत हुई, अब फिर क्यों हंसी कराते हैं। योद्धा तो मत्थे रगड़ चुके, अब बच्चे धनुष उठाते हैं। इससे तो यही अच्छा है, उत्सव को बंद कराएं अब, या प्रण को तोड़ योग्य वर से सीता का व्याह कराएं अब, सीता का व्याह कराएं अब। ये बालक बड़े वीरवर हैं, फिर बड़ा हुआ साहस भी है। मत देखो वाले अवस्था को, वल तो कुछ चीज और ही है। छोटा सा अंकुश मत वाले हाथी को वश कर लेता है। रोगी हो कितना ही असाध्य, रत्ती भर रस बल देता है। साधारण छोटा सा दीपक आलोकित आंगन करता है। छोटा सा महामंत्र क्षण में मारण उच्चाटन करता है। इसलिए छोड़कर घबराहट विश्वास हृदय में करिएगा। रघुवीर धनुष को तोड़ेंगे, रानी जी धीरज धरिएगा, रानी जी धीरज धरिएगा। देखी विपुल विकल वै देही, निमिष विहात कलप समते ही। का वर्षा जब कृषि सुखाने, समय चूंकि पुनि का पछताने। जय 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 गिरिराज किशोरी, जय महेश मुख चंद्र चकोरी। जय गज बदन खरानन माता, जगत जननी दामिनी दुति गाता। हे गणपति आज सफल कर दो, सब दिन की मेरी सेवा को। हे महादेव होकर प्रसन्न, हरिये धनवा की करुता को। हे उमा अंबिका शंभु प्रिया, यह धनुष तुम्हारे पति का है। तृण के समान तोड़े रघुवर, प्रार्थना इस भक्तिन का है। हे महादेव के महाधनुष, हल्कापन इतनी ले आना। रघुराई का कर लगते ही, तृण के समान तुम हो जाना। सियहि बिलो की तकेउ धनु कैसे, चितौ गररु लघु ब्यालहि जैसे। लखन लखेउ रघुवंश मणि, तकेउ हर को दंड। पुल की गात बोले बचन,
चरण चापी ब्रह्मांड। कछप बरा शेष भूमि को धरणहार, आज वसुधा को सब भांति मान गइयो। सागरो शैल देव देवी सब भूचर जू, शंभु के चाप का अखंड वेग सइयो। खेचर शुद्ध सिद्धराज यक्षराज मुनिराज, जेत बलवान वीर धीर ही लहियो। कि तोरथ है राम शंभु चाप को पलक माही, अरे दसो दिक्पाल सावधान हो के रहियो। हे दसो दिक्पालो, शेषनाग, कछप, बरा, आप सभी लोग पृथ्वी को धैर्य पूर्वक मजबूती से पकड़े रहे ताकि ये हिलने ना पाए, क्योंकि श्री रामचंद्र जी शिव के धनुष को बस तोड़ने ही वाले हैं। लेत चढ़ावत खेचत काढ़े, काहू ना लखा देख सब ठाड़े। मिथिलावासी हो गए सुखी, रानी ऐसी हुलसाई है। सीता को ऐसी शांति मिली जो नहीं बखानी जाती है। शतानंद मिथिलेश की आज्ञा से तत्काल, राम और सीता चली पहनाने जयमाल। डाल द जानकी राम गले हरवा हो, डाल द जानकी राम गले हरवा हो, डाल द जानकी राम गले हरवा हो, डाल द जानकी राम गले हरवा हो। राम गले हरवा हो, राम गले हरवा, राम गले हरवा हो, राम गले हरवा। डाल द जानकी राम गले हरवा हो, डाल द जानकी राम गले हरवा हो, डाल द जानकी राम गले हरवा हो, डाल द जानकी राम गले हरवा हो। बलिहार बहार निहार चुकी, अब विजय हार पहनाओ ना। पूरा जुहार व्यवहार हुआ, अब गले का हार बनाओ ना। जब तक फूलों में गंध रहे, तब तक जोड़ा यह अचल रहे। जब तलक सूर्य चंद्रमा रहे, तब तलक प्रीति यह अटल रहे। सोहत सिया राम के जोरी, छवि सिंगारू मन हूँ ए ठोरी। राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम जय जय राम। पापी अभिमानी नृपति तमक उठे तत्काल, जहां तहां रंग भूमि में लगे बजाने गाल। बांधो इन दोनों लड़कों को, मत दया करो सुकुमारों पर। अब तलक धनुष पर निर्णय था, अब निर्णय है तलवारों पर। कट जाओ मरो शान पर, अब खेलो अपने प्राणों पर। कर दो लोहू से लाल भूमि, ले चलो सिया को बाणों पर। इतने में कहने लगे धर्मवान महिपाल, गाल बजाते किस लिए ठोक रहे हो ताल। तलवार तीर वाली गर्मी ठंडी धनवा के संग हुई, अब नीची ना को घर जाओ, सब सूरवीरता भंग हुई। बेकार मार कर सेखी अब, बल लाते हो पेशानी में। रखते हो शर्म शान तो कुछ, डूबो चुल्लू भर पानी में। सीता को छीन लो और दोनों राजकुमार को पकड़कर बांध लो। केवल धनुष तोड़ने से ही इच्छा पूरी नहीं होगी। हमारे जीते जी राजकुमारी से कौन ब्याह कर सकता है। अगर जनक भी इनकी कोई सहायता करना चाहे तो युद्ध में दोनों भाइयों सहित उन्हें भी जीत लो। अरे भाई, इस निर्लज्ज राज समाज को देखकर तो लाज भी लगा गई। धनुष तोड़ने के पहले वाली ही वीरता है या अभी कहीं और से मिली है? ऐसी दुष्ट बुद्धि है, तभी तो विधाता ने तुम्हारे मुखों पर कालिक पोत दी है। ईर्ष्या, घमंड और क्रोध को छोड़कर श्री राम जी को प्रणाम करो, अन्यथा लक्ष्मण के क्रोध के प्रबल अग्नि में पतंगे के समान मारे जाओगे। राजाओं की गति देख देख चिंता युक्त जनक निहाल हुए।
उस छोटे सूरजवंशी के फिर दोनों लोचन लाल हुए। रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। ताहि समय सुनी शिव धनु भंगा, हो रामा रामा आए भृगुकुल कमल पतंगा, कमल पतंगा हो रामा। देखा भृगुकुल तिलक का जब तेजस्वी रूप, सन्नाटे में आ गए रंग भूमि के भूप। उठ उठ कर शीश नवाने को सब डरते डरते जाते हैं, अपना फिर नाम पिता का ले नगरी का नाम बताते हैं। समर सिंह मेरो पिता है, अमर सिंह मेरो नाम, काशीपुर से आए हैं मुनि जी को करत प्रणाम। पटकन से मेरो पिता है, अटकन सिंह मेरो नाम, मंग देश से आए हैं मुनि जी को करत प्रणाम। चंद्रगुप्त मेरो पिता है, समुद्रगुप्त मेरो नाम, विदर्भ देश से आए हैं मुनि जी को करत प्रणाम। सांगा सिंह मेरो पिता हैं, सुमन सिंह मेरो नाम, मध्य देश से आए हैं मुनि जी को करत प्रणाम। चकती शोभे वरुण पर, बगहा पर असवार, राज खजाना भरा रहे, धन्य हो राज तुम्हार। जियहु सुजस जग छाई के, सुख सुषमा सरसात, पतिव्रत माहि प्रवीण हुए, रहे अचल अहिवात। तब विश्वामित्र मिले आकर, चरणों में डाले राम लखन। हे मुनिवर, ये है राम लखन, कौशलपुर के ये है राजकुमार, है पुत्र महाराज दशरथ के, उनके दोनों ये प्राण आधार। हो निडर अरिते सदा, समर न जीतय कोय, चिर चिर जग जुग जुग जियो, कीर्ति लतावर होय। हे जनक कहो क्या कारण है, यह भारी भीड़ भाड़ क्यों है, यह अभी शोर सा कैसा था, वीरों में छेड़छाड़ क्यों है। सुनिए सुजान रघुवंश अवतंश मुनि, पुत्री हमारी सयानी सुसीता है। आपकी कृपा से वह मिली है मुझे नाथ, सूर्य के समान प्रकाश जग जीता है। ताको स्वयंवर हम रचो हैं पिनाक धरी, सुनि के महीप लोग आए सब जुटे हैं। पर क्या कहूँ नाथ, आपके स्वभाव देखी उर्मे हमारो, अति व्यापी रहत चिंता है। जब धनवा का टूटना सुना तो दृष्टि तुरंत नीचे डाली, दो टुकड़े देख शंभु धनु के, सारे तन है छाई लाली। लाल लाल आंखें हुई, गर्मा गया शरीर, तेजस्वी द्विज ने तभी की गर्जना गंभीर। ओ मिथिलापति अब यह बतला, धनवा को किसने तोड़ा है, किसने इस भरे स्वयंवर में सीता से नाता जोड़ा है। अत्यंत शीघ्र बतला उसको, अन्यथा अनर्थ अभी होगा। यह मंडप क्या, यह उत्सव क्या, मिथिलापुर सभी नष्ट होगा। सुन रे जड़ जनक शंभु, चाप को चढ़ायो कौन, मोहि के बताओ ना तो ताको बिलगाई के, ना तो तिहारो राज उलट डारू शीघ्र अब, भूमि के उपार फेंकू गर्द में मिलाई के। गुरु के बिना खाक तोड़ देनी सभा बीच, ताको धसाए मारू धरणी में धसाई के। तबले तो नेक विश्राम पाव हृदय माही, ना तो करूँ क्या मैं भृगुवंशी कहाई के। रंग भूमि का एकदम बिगड़ गया सब राग, तेजस्वी के क्रोध की लगी बरसने आग। समय सभा को देखकर दुखी सिया को जान, सीधे सरल स्वभाव से बोले राम सुजान।
नाथ शंभु धनु भंज निहारा, होई ही क्यों एक दास तुम्हारा। शिव धनुष तोड़ने वाला भी कोई शिव प्यारा ही होगा। जिसने ऐसा अपराध किया वह दास तुम्हारा ही होगा। जो कृपा पात्र हैं गुरुओं का, वह कब किससे डर सकता है। जिस पर है कृपा ब्राह्मणों की, यह काम वही कर सकता है। सेवक सो जो करे सेवकाई, अरि करनी करी करई लड़ाई। सुनहु राम जय शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सो रिपुमुरा। सुनो राम सेवक वह है, सेवा ही जिसका जीवन है। जो बैरी का सा काम करे, वह इस पर से का भोजन है। हे राम बना है अगुआ तू इस क्षत्रिय दल की गाड़ी में, इसलिए मसल वह याद आई, तिनका है चोर की दाढ़ी में। सुनी मुनि बचन लखन मुस्काने, बोले परसु धरे अपमाने। बहुधन हुई तोरे लरिका ही, कहू न असरिस कीन गुसाई। बचपन में जो धनु ही तोरी, तो कभी न रिसियाए इतना। इस धनवा में क्या लाल लगे, जो स्वामी गरमाए इतना। अत्यधिक मधुर जो होता है, वह अपना नाश कराता है। मीठे गन्ने को देखो तो कोलू में पेरा जाता है। भाई ने मीठे वचन कहे तो क्रोध और बढ़ आया है। सबसे पहले ये बोल उठे, इसीलिए चोर ठहराया है। अच्छा अपराधी हम ही सही, हमने ही जहर निचोड़ा है। जो कुछ करना हो करे आप, शिव धनुष हम ही ने तोड़ा है। रे नृप बालक काल बस, बोलत तोइन संहार। धनु ही सम त्रिपुरारी धनु, विदित सकल संसार। अरे वो राजा के लड़के, मुंह नहीं संभाल रहा है तू। मुझ जैसे क्रोधी के आगे क्यों आंख निकाल रहा है तू। श्री महादेव का महाधनुष अत्यंत विदित है, अनुपम है। ऐसा प्रचंड को दंड भला छोटी छोटी धनु ही सम है। इतना क्रोध नहीं अच्छा, सुनिए अब श्रीमान। धनुष हमारी राय में है सब एक समान। अपराधी तो श्रीमान आप उत्सव बिगाड़ने आए हैं। भाई ने दही बिलो डाला तो घी निकालने आए हैं। यह धनुष अनगिनत वर्षों से मिथिलापति के घर पड़ा हुआ। मिथिलेश्वर के कब्जे में था, अधिकार उन्हीं का बड़ा हुआ। जो अधिकारी था धनवे का, अपने आगे तुड़वा डाला। अब कहो कौन होते हो तुम, जो करते हो गड़बड़ झाला। लड़के क्या तुझे हो गया है, जो बात काटता जाता है। न्योतारी ब्राह्मण समझ लिया, जो मुझे डांटता जाता है। मुझको सीधा ब्राह्मण न जान, मैं क्षत्रिय कुल का द्रोही हूँ। भृगुवंशी बाल ब्रह्मचारी, अति क्रोधी हूँ, निर्मोही हूँ। मेरे इस लौह कुल्हाड़े ने लोहू की नदी बहा दी है। इस आर्य भूमि को बहुत बार क्षत्रिय विहीन बना दी है। विख्यात सहस्त्रबाहु तक के भुजदंड काटने वाला है। इस परसे को तू भी बिलो, जो खून चाटने वाला है। मातु पितहि जनि सोच बस, करसि महीप किशोर। गर्भन के अर्भक दलन, परस घोर अतिमोर। क्यों बूढ़ा परसा दिखलाकर क्षत्रिय कुमार को डरा रहे। बलिहार आप तो भूखों से उंध्याचल पर्वत उड़ा रहे। हम उस माई के लाल नहीं, हरवे से जो डरवा जाए। वह छुई मुई के पेड़ नहीं, उंगली से जो मुरझा जाए। श्रीमान तपस्वी ब्राह्मण है, इसलिए मुझे ये कहना है। ब्राह्मण का भूषण क्रोध नहीं, जो महाराज ने पहना है। ये गहना है राजपूतों का, जो पहना जाता है रण में। अपराध क्षमा हो महामुने, चाहिए शांति ही ब्राह्मण में। कौशिक सुनहु मंद यह बालक, कुटिल काल बस निज कुल घालक। हे विश्वामित्र, यह बालक उद्दंड, मूर्ख और कुटिल है, जो काल के वश में होकर अपने कुल का कलंक बन गया है। यह अभी क्षण भर में मेरे हाथों काल का ग्रास हो जाएगा, फिर तुम मुझे दोष मत देना। यदि तुम इसे बचाना चाहते हो तो इसे मेरा प्रताप, बल और क्रोध के बारे में बताकर मना कर दो। आपने मुँह तुम आपनी करनी, बार अनेक भांति बहुबरनी। हे मुनि, आपके सुयश का बखान आपसे अच्छा कौन कर सकता है। वह सूर नहीं कहलाते हैं, जो अपना आप बखान करे। वह काम नहीं कर सकते हैं, जो बातों का भुगतान करे।
परसा दिखलाकर बार बार क्यों मुझे डराने आए हो? क्या काल आपका वाहन है जो उसे साथ में लाए हो? देखो देखो यह बालक बहुत कर चुका काट, अब परसा पहुंचाएगा इसे मौत के घाट। धिक्कार भुजाओं पर मेरी जो इस पर नहीं प्रहार किया, है व्यर्थ कुल्हाड़ा यह मेरा जो इसका नहीं संहार किया। है नहीं सवाल बाल बद का जब खुद यह मरण चाहता है, मत देना कोई दोष मुझे, परसा अब इसे काटता है। श्री महाराज, हम बच्चे हैं, बच्चे ही बचपन करते हैं, पर तुम्हें नहीं शोभा देता जो बच्चे के मुंह लगते हैं। मेरे मुंह में वह दूध नहीं जो तुलसी से तुरसा जाए, डर है परसे की लपटों से अत्यधिक उबाल ना आ जाए। जो पितु के ऋण से उऋण हुआ, जो माता का बलिदाता है, गुरु ऋण के कारण वही हाथ फिर एक बार खुजलाता है। इस कारण उस कर्जे का अब पूरा भुगतान करूंगा मैं, अपने इस खूनी परसे से तेरा बलिदान करूंगा मैं। कौशिक कहा क्षम्य अपराधु, बाल दोष गुण गनहि ना साधु। हे भृगुकुलपति, आप अब छोड़े परसा साध, सिकारे विनम्र निबंधन, क्षमा करे अपराध। हे कौशिक, मेरे जैसा दयाहीन और क्रोधी अपने इस तीखे कुठार से इस गुरुद्रोही का वध केवल तुम्हारे प्रेम वश ही नहीं कर रहा है। कौशिक मुनिवर के आग्रह से इसको छोड़े देता हूँ मैं, अब तक जो मैंने क्रोध किया उसको वापस लेता हूँ मैं। यह लोहा तुम्हें निहाल करे जिसने घर का लोहू चाटा, बलिहारी मैं उन हाथों की जिसने माता का सर काटा। अब रहा शेष गुरु का ऋण तो उसको मैं निपटा दूंगा, ले आए आप महाजन को कौड़ी कौड़ी भुगता दूंगा। सुनी कटु बचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। हे राजाओं के शत्रु मुनि, आप मुझे बार बार परसा दिखा रहे हैं, पर मैं आपको ब्राह्मण समझकर छोड़ दे रहा हूँ। जो बने इमारत वर्षों में, घंटों में वह गिर पड़ती है। मंडन में उम्र गुजर जाती, खंडन में देर न लगती है। इसलिए गर्व वे करते हैं जो मंडन करने वाले हैं, अभिमान करे किस बल पर हम जब खंडन करने वाले हैं। लखन उतर आहुति सरिस, भृगुवर कोप कृसान, बढ़त देखी जल सम वचन, बोले रघुकुल भानु। नाथ करहु बालक पर छोहु, सूध दूध मुख करिय न कोहु। भगवान, बच्चों की बोली में उचित या अनुचित न रहता है। वह तो है गंगा का बहाव जो कुछ भी आए बहता है। ब्राह्मण की भांति आते आप तो सह लेता यह लाते भी। वीरों का वेश देख कर ही इसने की इतनी बातें। जो दंड आप देना चाहें उसका अधिकारी तो मैं हूँ। यह सब प्रकार निर्दोषी है, सच्चा अपराधी तो मैं हूँ। राम बचन सुनी कछुक जुड़ाने, कही कछु लखन पहुरि मुस्काने। हसत देखी नख शिख रिस व्यापी, राम तोर भ्राता बड़ पापी। हे राम, तेरा भाई बहुत बड़ा पापी है। यह शरीर से ही गोरा है पर अंदर से बहुत ही काला है। यह दुधमुहा नहीं बल्कि विषमुहा है। दुधमुहे बड़ों से हंसी छोड़, अन्यथा रुलाएगा परसा। कर देगा खट्टे दांत अभी, वह स्वाद चखाएगा परसा। तू बच्चा है, बच्चा ही रह, क्यों मेरे हाथों मरता है। मुझ जैसे क्रोधी के आगे किस कारण बचपन करता है। हे मुनि, क्रोध ही पाप का मूल है जिसके कारण लोग अनुचित कार्य करते हैं। आप क्रोध त्याग कर मुझ पर दया क्यों नहीं करते? अब केवल क्रोध से तो टूटा हुआ धनुष जुड़ने से रहा। धनुष टूटते आपको क्यों है पश्चाताप? तोड़ दिया हमने धनुष, जोड़ लीजिए आप। दुख अगर टूट जाने का हो, मिस्त्री बुलवा कर जुड़वा लो। यदि छेड़छाड़ ही भाती हो तो फिर व्याख्यान सुना डालो। थर थर कापहि पुर नर नारी, छोट कुमार खोट बड़ भारी।
मन मलिन तनु सुंदर कैसे, विष रस भरा कनक घट जैसे। यह बालक बिल्कुल छोटा है पर बड़ा ठीठ है, खोटा है। सोने के लोटे में विष है जो दूध मिलाकर घोटा है। शंकर का कर कोदंड खंड, करता घमंड अपने बल का। रनिवासो ही में खेला है, मुंह देखा नहीं रणस्थल का। ए राम, मैं इसे सिर्फ तुम्हारा छोटा भाई होने के नाते छोड़ रहा हूँ। रनिवासों के पाले वाले जब रण में पाले पड़ते हैं, उस समय काल भी सम्मुख हो तो आगे बढ़कर लड़ते हैं। हाथी के निकले हुए दांत देखो तो कितने मोटे हैं, पर जिनसे ईख चबाता है वह तो छोटे ही छोटे हैं। अति विनीत मृदु शीतल बानी, बोले राम जोरी जुग पानी। सुनहु नाथ तुम सहज सुजाना, बालक बचन करिय नहीं काना। अपने दासों का रक्त पिए यह ताप भला कर परसे की। भृगुनाथ हमारी गर्दन तो छाया में है अब परसे की। हम करें ब्राह्मणों की सेवा, स्वामी यह धर्म हमारा है। हम झुके ब्राह्मणों के आगे, यह पहला कर्म हमारा है। यह दया ब्राह्मणों ही की है, सीता से नाता जोड़ा है। यह कृपा ब्राह्मणों ही की है, शिव धनुष राम ने तोड़ा है। हे नाथ, जिस प्रकार से आपका क्रोध दूर हो बताइए, मैं वही उपाय करूं। हे राम, तुम्हारी बातें सुन नरमाई मुझ में आती है, पर देख तुम्हारे भाई को फिर आगी सी लग जाती है। देखो उस ओर तनिक देखो, वह अब भी तो मुस्काता है। उसका रह रह कर मुस्काना मुझ पर बिजलियां गिराता है। मैं पत्थर सा हूँ खड़ा हुआ, दुविधा में चित्त पड़ा है अब। बस इसे मार ही डालूंगा, हे राम यही सोचा है अब। हैं, यह क्या है, क्या हुआ मुझे, क्यों पाँव न आगे बढ़ता है। पर सा पहाड़ हो गया मुझे, जो नहीं उठाए उठता है। देखना, संभलना, इसी जगह मूर्त होकर मत रह जाना। कहीं ऐसा हो हमको मंदिर आपका ना पड़े बनवाना। फिर पूजा की सामग्री भी इस समय नहीं हम रखते हैं। भगवान यदि स्वीकार करे तो हार भेंट कर सकते हैं। देखो देखो यह मुस्काहट करती विदृण यह छाती है। उसकी यह व्यंग भरी चितवन फिर मेरे आग लगाती है। उसको भी तो कुछ शिक्षा दो, मुझको ही क्यों समझाते हो। मेरी आंखों के आगे से किस लिए न उसे हटाते हो। आंखों से आंखें डरती हो तो आंखें मूंद चले जाओ। छाती विदृण यदि होती है, छाती पर हाथ मले जाओ। तब बिन बुलाए आए थे, अब बिना कहे जा सकते हो। अनुराग धनुष खंडों से हो तो इनको ले जा सकते हो। बंधु कहई कटु सम्मत तोरे, तू छल विनय करसी कर जोरे। अरे राम, तू शिव जी का धनुष तोड़कर मुझे ही ज्ञान सिखाता है। छोटा भाई तो बार बार अंगारे मुझ पर फेंक रहा। तू मीठी मीठी बातों से चोटों को मेरी सेक रहा। वह तो है गर्म नर्म है, यह क्या कुटिल नीति है दोनों की। क्यों विश्वामित्र देखते हो चालाकी अपने चेलों की। गुणहु लखन कर हम पर रोसु, कतहु सुधाएहु ते बड़ दोसु। टेढ़ जानी सब बंदहि काहू, वक्र चंद्रमा ग्रसई न राहु। भृगुनाथ, आप में और मुझ में सोचें तो कितना अंतर है। मस्तक पर तो है परशुराम, यह राम नाम चरणों पर है। मैं राम, आप हैं परशुराम। अब कहिए किसका नाम बड़ा। वही तो बड़ा कहता है, होता है जिसका नाम बड़ा। भृगुनाथ, विनय हम करते हैं पर आप बिगड़ते जाते हैं। हम जितने नबते जाते हैं प्रभु उतने चढ़ते जाते हैं। इतनी हट, इतनी झुंझलाहट, इतना भी क्रोध नहीं अच्छा। मिलने में है आनंद सदा, हे प्रभु विरोध नहीं अच्छा।
बार बार मुनि विप्रवर कहा राम सम राम, बोले भृगुपति सरुष हसी तहु बंधु संबाम। निपट ही द्विज कर जा नहीं मोही, मैं जस विप्र सुनावहूँ तो ही। मैं परशुराम कहलाता हूँ तो तू भी राम कहता है, मेरा ही नाम छीन कर तू मुझ पर ही धाक जमाता है। दो राम रहेंगे नहीं राम, इस कारण कर संग्राम अभी, अन्यथा जगत को मत बहका, दे त्याग राम का नाम अभी। हे मुनि, मेरी छोटी सी भूल के सामने आपका क्रोध बहुत ही बड़ा है। यह पुराना धनुष मेरे छूते ही टूट गया। जरा विचार कर तो देखिए मैं किस बात का अभिमान करूं। अभिमान प्रशंसा रोष नहीं, अपना स्वभाव कहते हैं हम। अत्यधिक छेड़ता है कोई तो मौन नहीं रहते हैं हम। रघुकुल का रक्त चुनौती पर रण मध्य खौलने लगता है, फिर महाकाल भी हो सम्मुख उससे भी लड़ना पड़ता है। इसलिए ना परसा दिखलाएं, उससे हम कभी न डरते हैं। वह उन चरणों की ठोकर है जिसका हम आदर करते हैं। बस वही शस्त्र है महाशस्त्र, जिससे अपना नीचा सर है। यदि उसका करें प्रयोग आप तो यह वक्षस्थल हाजिर है। गूढ़ वचन सुन राम के, चौंक उठे भृगुनाथ, पाठ हृदय के खुल गए इन वचनों के साथ। राम रमापति कर धनु लेहू, खैंचहु मिटे मोर संदेहु। यदि हो तुम अवतार तो मेरा संदेह मिटाओ, राम रमापति का धनुष खींचो और चढ़ाओ। उन हाथों में जब गया धनुष चढ़ गया आप, भृगुपति को विस्मय हुआ ऐसा देख प्रताप। उसी समय गदगद हुए हुआ पूर्ण आनंद, विह्वल वाणी से कहा जयति सच्चिदानंद। रघुकुल में सूर्य समान राम, हे राम आपकी जय हो जय। असुरों के लिए कृशानु राम, हे राम आपकी जय हो जय। गोद्विज महिषुर संतों के हित, नर्तन में प्रकटे त्रिभुवनपति। हम भक्त और भगवान आप, हे राम आपकी जय हो जय। बिन जाने वाद विवाद हुआ, क्षमिएगा जो अपराध हुआ। करुणा निधि कृपा निधान आप, हे राम आपकी जय हो जय। हे सीते शक्ति सदा जय हो, हे लक्ष्मण शेष सदा जय हो। सर्वोपरि महान राम, हे राम आपकी जय हो जय। हे राम आपकी जय हो जय, हे राम आपकी जय हो जय। कही जय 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 रघुकुल के तू, भृगुपति गए बन ही तप हेतु। अति गह गहे बाजने बाजे, सब ही मनोहर मंगल साजे। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। कही जय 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 रघुकुल के तू, भृगुपति गए बन ही तप हेतु। अति गह गहे बाजने बाजे, सब ही मनोहर मंगल
रे राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय